क्या आप जानते हैं लाखों किलो वजनी एक प्लेन हवा में कैसे उड़ता है, जबकि एक हल्की सी बॉल को ऊपर फेंकने पर वो तुरंत नीचे गिर जाती है। इसके पीछे क्या कारण है, चलिए जानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, एक छोटे हवाई जहाज से लेकर एक बड़े हवाई जहाज का वजन 40,000 किलो से लेकर 5,60,000 किलोग्राम तक हो सकता है। इन हवाई जहाज की पूरी बॉडी एल्यूमिनियम से बनी होती है, जो स्टील से 3 गुना हल्का होता है। यानी इनको स्टील से बनाया जाता तो एक प्लेन का वजन 10 लाख किलो से भी ज्यादा होता। लेकिन एक हवाई जहाज अपने इंजन की मदद से हवा में उड़ पाता है। अगर इसके इंजन हवा में बंद हो जाए तो हवाई जहाज कितना भी हल्का क्यों ना हो, वो सीधा जमीन पर आकर गिरेगा। आखिर ऐसा क्यों होता है? तो दोस्तों, जब कोई प्लेन रनवे पर दौड़ता है तो उसकी रफ्तार 250 किलोमीटर प्रति घंटा तक पहुंच जाती है। और प्लेन के पंखों को कुछ इस तरीके से डिजाइन किया जाता है कि हवा पंखों को ऊपर की तरफ धक्का मारती है।